आगे बढ़ेंगे। गोलीकांड पर बॉलीवुड एक्टर गोविंदा की बेटी टीना आहूजा और उनके बॉडीगार्ड से मुंबई पुलिस ने पूछताछ की है। हालांकि बताया जा रहा है कि इस घटना के बारे में अब तक गोविंदा ने जो कुछ जानकारी पुलिस को दी उससे पुलिस संतुष्ट नहीं है और पुलिस को अभी भी कई सवालों के जवाब संतोषजनक मिलने का इंतजार है। पैर में गोली लगने के बाद मुंबई के इसी क्रिटिकल केयर अस्पताल में बॉलीवुड एक्टर गोविंदा भर्ती हैं। जानकारी के मुताबिक गोविंदा ने पुलिस को अभी तक कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है, लेकिन उन्होंने बताया है कि गोली मिसफायर हुई जब वो सुबह लगभग 4:45 बजे रिवॉल्वर को अलमारी में रख रहे थे। हालांकि इस बीच बताया जा रहा है कि पुलिस को गोविंदा ने जो जानकारी दी है उससे पुलिस संतुष्ट नहीं है और जल्द ही गोविंदा से पूछताछ कर सकती है। लेकिन इस बीच पुलिस ने गोविंदा की बेटी टीना आहूजा और उनके बॉडीगार्ड से भी इस मामले में पूछताछ की है। अभिनेता गोविंदा के मैनेजर शशि सिन्हा के मुताबिक गोविंदा का आधिकारिक बयान अभी तक दर्ज नहीं किया गया है। गोविंदा के हेल्थ में सुधार के बाद उनका बयान दर्ज किया जाएगा। गोविंदा 1 अक्टूबर को पैर में गोली लगने से घायल हो गए थे। तब उन्होंने कहा था कि वो रिवॉल्वर अलमारी में रख रहे थे, तभी गोली चल गई। लेकिन कई सवाल अभी भी हैं जिनका जवाब पुलिस तलाश रही है। मसलन गोली दुर्घटनावश चली तो गिरते समय रिवॉल्वर का बैरल ऊपर की तरफ होता, न कि अंगूठे की तरफ। पुलिस इस सवाल का भी जवाब तलाश रही है कि क्या गोली उनके रिवॉल्वर से ही चली। रिवॉल्वर का सेफ्टी लॉक हो तो गोली नहीं चल सकती। ऐसे में क्या गोविंदा बिना सेफ्टी लॉक लगाए ही इसे अलमारी में रख रहे थे? पुलिस के मुताबिक रिवॉल्वर का लॉक खुला रहे और रिवॉल्वर गिरे तो भी गलती से फायर मुश्किल है, क्योंकि ऐसे में ट्रिगर गार्ड फायर रोकता है। ऐसे में यही वो चंद सवाल हैं जिनका संतोषजनक जवाब पुलिस अब चाहती है। इस बीच गोविंदा की पत्नी और उनके भाई ने बताया है कि गोविंदा की स्थिति में सुधार हो रहा है और जल्द ही उन्हें अस्पताल से छोड़ दिया जाएगा। सर का तबीयत एकदम ठीक है। हमारे डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर अग्रवाल जी, मेरे तो डैड है ये, तो जब तक ये हमें कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही जल्द उनको डिस्चार्ज करेंगे 1-2 दिन में। और अभी सर का तबीयत ठीक है, हंस खेल रहा है। सबकी बहुत बहुत दुआएं हैं और हर जगह पूजा प्रार्थना चल रहा है गोविंदा के लिए। और सब फैंस और आप लोग का आशीर्वाद से सर बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। भैया आप सब लोगों का प्रेम है और हमेशा उनको बहुत प्रेम मिला। ईश्वर की कृपा से इम्प्रूव कर रहे हैं बहुत अच्छा। एक दो दिन में 3 दिन में जो है उनकी छुट्टी जो है यहाँ से हो जाएगी, ऐसा लगता है। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। गोविंदा से अस्पताल में मिलने वालों का सिलसिला जारी है। बॉलीवुड अभिनेत्री रवीना टंडन से लेकर बीजेपी नेता कृपाशंकर सिंह भी बुधवार को अस्पताल पहुंचे, लेकिन पुलिस अभी भी कई सवालों के संतोषजनक जवाब के इंतजार में है। टीम न्यूज़ नेशन।